हेलो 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 फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय अमेजिंग सा प्यारा सा यूट्यूब चैनल फिजिक्स यूनिवर्स। सो हियर आई होप यू आर ऑल फाइन एट योर होम एंड यू आर एंजॉयिंग दिस ऑनलाइन लर्निंग। सो हियर वी आर टुडे डिस्कसिंग अबाउट ICSE स्टैंडर्ड 9 चैप्टर 2.5 एक्सेलरेशन एंड रिटार्डेशन। So acceleration, earlier we discussed about speed, velocity, here we are discussing about acceleration. So first of all, what do you mean by acceleration? पहले तो मैं लिख लेता हूँ कि भाई acceleration का, yes, acceleration का simple meaning क्या होगा, तो just meaning is change in velocity in some, in particular time interval. That is the simple meaning of acceleration. अब velocity में change in velocity, तो velocity में change जो है वो दो types के होते हैं। First due to magnitude, वी कॉल इट एज स्पीड, अगर स्पीड में चेंज होगा ये ड्यू टू मैग्नीट्यूड, एंड सेकेंड चेंज ड्यू टू वेलोसिटी इज ड्यू टू ऑब्जेक्ट डायरेक्शन। अगर ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन जैसे चेंज हुई वैसे उसकी वेलोसिटी भी चेंज होगी, ये हम कह सकते हैं, क्लियर। बट यहाँ पर जो एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन इज डजंट डिपेंड ऑन डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी। तो ये जो ऑब्जेक्ट डायरेक्शन है दैट डजंट डिपेंड ऑन एक्सेलरेशन। डायरेक्शन चाहे कोई भी हो ऑब्जेक्ट की, पर वो एक्सेलरेशन पे डिपेंड नहीं करेगा। एक्सेलरेशन पे कौन डिपेंड करेगा, तो द मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, जो कि उसकी फिक्स वैल्यू होती है वो, क्लियर। तो यहाँ पर एक्सेलरेशन उसकी अगर बात की जाए तो एक्सेलरेशन फॉर्मूला इज इक्वल टू चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम इंटरवल, क्लियर। तो चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम इंटरवल, ओके। Now here we know that the acceleration due to its formula, there is a velocity. Velocity is a vector quantity, so acceleration is a vector quantity, yes, clear. Now acceleration is depending on two factors. Acceleration ke do pehlu hai, ek to acceleration khud and dusra retardation. सो उसकी हम अगर बात करें, इफ वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग विथ टाइम इंटरवल देन ऑब्जेक्ट इज सेड टू बी accelerated, yes, वो acceleration के अंडर में है object, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं, clear? So here acceleration is positive, okay. Now if velocity is decreasing with time interval then object is said to be retardation. So here acceleration
is negative, clear? So दो पहलू है acceleration and retardation. Now we are talking about unit of both. So unit of acceleration, unit of acceleration is clearly based upon the formula. If in formula there is a change in velocity, velocity change मतलब velocity, so velocity का unit that is meter per second upon fixed time interval that is second, so unit will be meter second to inverse. This unit is in SI or MKS, but what for CGS? In CGS unit will be centimeter second to inverse, clear? So this is the unit of acceleration as well as retardation. Okay, now as per the definition, acceleration doesn't do with object direction. It is not depending upon object direction. It is clearly depends on magnitude of velocity. Clear? So it is clearly depend on magnitude of velocity. Okay, now we are writing here some examples se samajh lete what is acceleration, what is retardation. So if an object starts from rest and in 5 seconds it gets 25 meter second inverse velocity, then acceleration will be A is equal to, अब 5 सेकेंड में उसने कितना वेलोसिटी लिया 25 मीटर सेकेंड इनवर्स, सो फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी इज अवर रेस्ट, सो इट विल बी जीरो, सो अपॉन टाइम इंटरवल 5 सेकेंड में इतना वेलोसिटी कवर किया, सो 25 अपॉन 5 इट विल बी 5 मीटर सेकेंड टू इनवर्स यूनिट ऑफ एक्सेलरेशन, क्लियर? सो दैट्स द फर्स्ट एग्जांपल ऑफ एक्सेलरेशन. यहाँ पर एक्सेलरेशन पॉजिटिव मिला, positive value of acceleration, that means that the velocity is increasing in our example, clear? Okay, now second example, if object initial velocity is 15 meter second inverse and in 3 seconds it will come to rest, then what is the acceleration? Acceleration formula, again final velocity, what is the final velocity? It will come to the rest, so velocity will be zero. What is the initial velocity? It is given that 15 meter second inverse, and what is the time interval? So 15 meter second inverse to final rest position in 3 seconds, so here it will be 3 seconds minus 15 upon 3 will be minus 5 meter second to inverse. So here we get acceleration in the negative sign, that means here it is retardation takes place. यहाँ पर retardation हुआ है completely, clear? So this is the two example of acceleration and retardation, clear? Okay, now we are moving on the next subtopic, and that is uniform acceleration. Earlier we discussed about the uniform velocity. In that uniform velocity, the distance covered by the object in particular time interval is same as every particular time interval, the same distance covered by that object.
Here, uniform acceleration means the object have same velocity in every particular time segments. Time के सभी segments में हमारा जो object है ना वो same velocity covers करता है. Suppose के भाई 15 seconds है तो 15 seconds में उसकी जो velocity है वो 10 meter second verse है. अगले 15 seconds में again 10 meter second verse. So that is called uniform acceleration. कि जब कभी भी जो acceleration uniform है that means I can say also constant acceleration. Constant acceleration कब मिलेगा? So whenever velocity is changing in every velocity is increasing particular in every passage of time. Here this velocity, here it is not velocity actually, here it will be acceleration. तो acceleration particular time interval में same रहेगा, it is constant. तो velocity में क्या change होगा? अगर object पे acceleration है constant तो velocity एक particular rate से बढ़ता जाएगा. इस for example कि चलो velocity is starting from 0, clear? अगर 15 second complete हुए तो velocity increasing rate that will be 10 meter second inverse. Again दूसरे 15 second में दूसरा 10 meter second inverse बढ़ा, अगले 15 second में तीसरा 10 meter second inverse बढ़ा. तो continuously same values में velocity बढ़ना मतलब कि uniform acceleration. तो same particular time interval में same magnitude से अगर velocity बढ़ेगा it is called uniform acceleration, clear? So uniform acceleration का अगर कोई example हमें लिखना हो तो uniform acceleration that is yes if object example में if object is free fall क्या होगा? अगर ऑब्जेक्ट नीचे गिरेगा तो एक्सेलरेशन अपना अर्थ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लगेगा, क्लियर? तो वो जो ऑब्जेक्ट है वो कंटिन्यूअसली अपनी स्पीड बढ़ाते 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 नीचे पहुंचेगा, क्लियर? सो इट इज़ द बेस्ट एग्जांपल ऑफ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. सो इफ ऑब्जेक्ट इज फ्री फॉल एक्सेलरेशन ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन वैल्यू इज फिक्स्ड एंड दैट इज जी इज इक्वल टू 9.8 मीटर सेकेंड टू इनवर्स. So here velocity of an object is continuously increasing. Clear? Okay. Now we are moving on to non-uniform acceleration. Uniform ke baat aata hai, non-uniform acceleration. इसको अगर दूसरा नाम देना हो तो I can write variable acceleration. दो नाम है, दोनों नाम सही है, clear? So if an object velocity is increasing variably with particular time interval. अगर same time interval में वो velocity का जो बढ़ना है वो variably बढ़ रहा है, मतलब कि भाई चलो 15 second में 10 meter second inverse बढ़ा, फिर दूसरे 15 सेकंड में 20 मीटर सेकंड इनवर्स बढ़ गया, फिर तीसरे 15 सेकंड में 15 मीटर सेकंड इनवर्स बढ़ गया, तो ये क्या हो रहा है? जो वेलोसिटी इंक्रीज हो रहा है ना उसमें चेंज हो रहा है, वो पर्टिकुलर फिक्स सेगमेंट से नहीं बढ़ रहा, वो डिफरेंट सेगमेंट से बढ़ रहा है. सो दैट इज़ द एग्जांपल, दैट इज़ द नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट इट्स एग्जांपल.
सो एग्जांपल ऑफ नॉन यूनिफॉर्म, सोचो इसका एग्जांपल क्या हो सकता है। तो अगर हम लोग ट्रैफिक में, इन ट्रैफिक वी आर राइडिंग अ कार, क्या होगा? ट्रैफिक में कार जाएगी तो कुछ सेगमेंट में वो बढ़ेगा, कुछ सेगमेंट में कम भी हो जाएगा, कुछ सेगमेंट में रुकेगा। जब ट्रैफिक सिग्नल रेड होगा तब कार इज स्टॉपिंग एट दैट पॉइंट। क्लियर? सो दैट द एग्जांपल ऑफ नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। ओके, नाउ इन द नेक्स्ट मूव द सब टॉपिक दैट इज द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। यस, ये जो ग्रेविटी है उसका मैंने एक एग्जांपल आगे दिया था, अब थोड़ा इसको ब्रीफली पढ़ेंगे। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, इसमें पहले तो मैं कुछ लिखना चाहूँगा कि इफ़ एन ऑब्जेक्ट इज फ्री फॉल, व्हाट हैपन्स? इट्स वेलोसिटी इज कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग इन सेम डायरेक्शन। क्लियर? तो अगर फ्री फॉल है डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा तो वेलोसिटी इज कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग इन सेम डायरेक्शन ड्यू टू ग्रेविटी जी इज इक्वल टू 9.8 मीटर सेकेंड टू इनवर्स। क्लियर? ओके, इफ वी आर टॉकिंग अबाउट अनदर एक्सपेक्ट, that is if an object is moving upward, मतलब कि अगर हमने moving word थोड़ा beneficial नहीं है, throwing upward direction, then what will be happen there? So upward direction velocity is decreasing with gravitational acceleration g is equal to minus 9.8 meter second to inverse। क्योंकि जो acceleration जब वो नीचे जा रहा था, because नीचे जा रहा था तब gravitational acceleration भी नीचे लग रहा था, दोनों की same direction थी तो velocity बढ़ रही थी। बट अब जो ऑब्जेक्ट है वो जो हमने उसको ऊपर फेंका है, अगर ऊपर फेंकेंगे बट फिर भी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन इज स्टिल डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो दोनों एक दूसरे का ऑपोजिट है, दैट्स व्हाई द ऑब्जेक्ट गेट्स रिटार्ड देयर। सो हियर रिटार्डेशन टेक्स प्लेस ड्यू टू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। क्लियर? अब अगर इफ जी इज पॉजिटिव, इसका मतलब क्या होगा कि वी नो दैट जी इज इक्वल टू 9.8 मीटर सेकेंड टू इनवर्स। क्लियर? तो उसकी जो वेलोसिटी है वो कंटिन्यूसली, वेलोसिटी इज 9.8 इन वन सेकेंड, फिर इट विल बी इन सेकेंड्स आफ्टर वन सेगमेंट वेलोसिटी इज, फिर क्या होगा तो इसका डबल हो जाएगा इन टू सेकेंड, इसका डबल क्या होगा 19.6 इन 2 सेकेंड, फिर अगेन बढ़ता जाएगा v, इसका 3 गुना 29.4 इन 3 सेकेंड। तो इसका मतलब क्या है कि वेलोसिटी पर्टिकुलर सेकेंड्स में पर्टिकुलर वैल्यू से बढ़ता जाएगा। क्लियर? सो सिमिलरली अगर मैं बोलूँ कि भाई जी इज नेगेटिव, देन वॉट विल हैपन देयर? तो जी इज इक्वल टू माइनस 9.8 मीटर सेकेंड इन टू इनवर्स। तो यहाँ पर मैंने जो बॉल है वो थ्रो की है अपर डायरेक्शन में विद द स्पीड ऑफ 29.4, तो 29.4 इन 0 सेकेंड, माई फर्स्ट सेकेंड 0 सेकेंड, मगर इफ आई थ्रो दैट ऑब्जेक्ट विथ 29.4 मीटर सेकेंड इनवर्स इन 0 सेकेंड, मतलब इनिशियली है, तो इन 1 सेकेंड द वेलोसिटी इज बिकमिंग
19.6 वो कम होगी क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन में रिटार्डेशन होगा. क्लियर? ओके. इन 2 सेकेंड देर विल बी डिक्रीजिंग वेलोसिटी, इट इज़ 9.8. क्लियर? एंड इन 3 सेकेंड इट विल द ऑब्जेक्ट विल गेट द टॉप मोस्ट हाइट एंड वेलोसिटी बिकम्स 0 एट दैट पॉइंट. सो ये जब ग्रेविटी नेगेटिव है, रिटार्डेशन टेक्स प्लेस देयर, तब की बात है. और ये जब एक्सीलरेशन गेट्स बाय ऑब्जेक्ट, तब की बात है. क्लियर? सो दैट्स द टॉपिक अबाउट एक्सीलरेशन. थैंक यू वेरी मच गाइज टू लिसनिंग माई वीडियो लेक्चर्स टिल द एंड. थैंक यू सो मच, दैट मीन्स अ लॉट टू मी. थैंक यू.